सुबह के हो रहे हैं 9:30 और ये है डे 2। हम रात को यहाँ रुके थे जोस्टल में। हम पहुँच गए थे यहाँ पे ऑलमोस्ट 4-4:30 बजे। थोड़ा लेट हो गए थे। जोस्टल में 7 घंटे का रास्ता दिखा रहा था पर हमें थोड़ा ज़्यादा लग गया। रीज़न था कि लास्ट के जो 50 से 60 किलोमीटर थे वो बहुत ज़्यादा ख़राब तो नहीं कह सकता, बट रास्ता बहुत छोटा था। ये गार्डन वार्डन बना हुआ है जोस्टल में, बहुत अच्छा। कल रात को टेबल टेनिस भी बहुत खेला। ना हम ही एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हम सोच रहे हैं उसने, और क्या पता वो कुछ और मान रहा है, राइट? तो हमें उससे ही पूछना है कि तुम्हारा जो मैसेज था वो थोड़ा सा क्लियर नहीं था, बट मैं ये समझाऊं, और उसकी वजह से मैंने उससे बात किया। उसने बोला कि उसकी बात ऑलरेडी हो गई है, ये लिखना है, कहानी है, तो लिखना फिर मैं ठीक करूँ। तो ये जोस्टल का कॉमन एरिया है। यहाँ पर काफ़ी सारे गेम्स हैं। कल रात को हम टीटी खेल रहे थे, मॉर्निंग में चेस। इसका व्यू है सामने का, दिखाता हूँ। और ये मुक्तेश्वर के पास एक वाटरफॉल है।
ऑलमोस्ट 1200 का ट्रैकिंग है इसके।